यह एक घना, हरा भरा और सुंदर जंगल था, जहाँ सूरज की किरणें पेड़ों की शाखाओं से छनकर जमीन पर सुनहरी चमक बिखेरती थी। इस जंगल में अलग अलग जानवर, पक्षी और जीव अपनी अपनी दुनिया में मस्त थे। इसी जंगल के किनारे एक नन्ही बकरी अपने 7 मासूम, शरारती और खूबसूरत बच्चों के साथ एक छोटे लेकिन आरामदायक घर में रहती थी। बकरी बहुत प्यार करने वाली माँ थी। हर रोज वह अपने बच्चों के लिए खाना तलाशने जंगल जाती, लेकिन जाने से पहले हमेशा उन्हें हिदायत देती, मेरे प्यारे बच्चों, जब तक मैं वापस न आऊं, दरवाजा किसी के लिए मत खोलना, चाहे कोई कुछ भी कहे। जंगल में खूंखार भेड़िए और अन्य खतरनाक जानवर घूम रहे हैं। अगर कोई दरवाजा खटखटाए, तो पहले अच्छी तरह से पक्का कर लेना कि वह मैं ही हूँ। मैं लौटकर एक खास गाना गाऊंगी और तुम्हें मेरी आवाज पहचाननी होगी। बच्चे सिर हिलाकर माँ को विदा करते और दरवाजा मजबूती से बंद कर लेते। इसी जंगल में एक चालाक भेड़िया भी रहता था, जो हमेशा शिकार की तलाश में रहता। आज जब उसने बकरी और उसके बच्चों की बातचीत सुनी, तो उसकी आंखें चमक उठीं और वह धीरे से मुस्कुराया। आज तो मैं इन मासूम बच्चों को अपना शिकार जरूर बनाऊंगा। यह सोचकर वह चतुराई से बकरी के घर पहुंचा और नरम, मीठी आवाज में वही गीत गाने लगा जो बकरी गाती थी। लेकिन उसकी कर्कश और भद्दी आवाज सुनकर बच्चों को तुरंत शक हो गया। सबने मिलकर कहा, हम दरवाजा नहीं खोलेंगे, तुम हमारी माँ नहीं हो। भेड़िया गुस्से में पैर पटकता हुआ वहाँ से चला गया, लेकिन वह इतनी आसानी से हार मानने वाला नहीं था। वह जंगल के बीचों बीच एक बड़े पेड़ के नीचे पहुँचा, जहाँ एक रंगीन पक्षी बैठा था, जो अपनी मधुर आवाज में गाना गा रहा था। भेड़िया चतुराई से बोला, मेरे दोस्त, मुझे अपनी मीठी आवाज का रहस्य बताओ, ताकि मैं भी इतना सुरीला गा सकूं। रंगीन पक्षी ने हैरानी से भेड़िए को देखा और कहा, यह तो कुदरत की देन है, लेकिन तुम शहद खाकर अपनी आवाज को मीठा बना सकते हो। यह सुनकर भेड़िया सीधे एक मधुमक्खी के छत्ते के पास गया और किसी तरह थोड़ा शहद चाट लिया। उसकी आवाज पहले से बेहतर हो गई। फिर वह दोबारा बकरी के घर पहुंचा और बहुत ही मधुर स्वर में गाने लगा। इस बार बच्चे थोड़े उलझन में पड़ गए। सबसे छोटे बच्चे को फिर भी संदेह हुआ। उसने जल्दी से दरवाजे के नीचे से झांक कर देखा। जैसे ही उसकी नजर बाहर खड़े भेड़िए के काले पंजों पर पड़ी, वह तुरंत चिल्लाया, यह हमारी माँ नहीं हो सकती। हमारी माँ के पैर तो सफेद हैं, जबकि इसके पैर काले हैं। भेड़िया एक बार फिर असफल हो गया, लेकिन वह कहाँ हार मानने वाला था। वह सीधा एक नानबाई की दुकान पर गया और चुपके से आटे के बर्तन में अपने पंजे डाल दिए। आटा लगते ही उसके काले पंजे सफेद हो गए। अब वह पूरे आत्मविश्वास के साथ बकरी के घर की ओर बढ़ा। इस बार जब उसने अपनी शहद भरी मीठी आवाज में गाना गाया और बच्चों ने दरवाजे के नीचे से उसके सफेद पंजे देखे, तो वे खुश हो गए कि उनकी माँ लौट आई है। जैसे ही उन्होंने दरवाजा खोला, भेड़िया जोर से हंसा और गरज कर बोला, मैं तुम्हें खाने आया हूँ। बच्चे डर से चिल्लाने लगे और इधर उधर छुपने की कोशिश करने लगे, लेकिन भेड़िया एक एक कर सबको पकड़ता गया। अचानक पास ही नदी के किनारे बैठी बत्तख ने यह सब देखा। वह तुरंत अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ बकरी के घर की ओर दौड़ी। बत्तख ने जल्दी से कहा, यहाँ खतरा है, सब बच्चे छुप जाओ। लेकिन तब तक भेड़िया बकरी के बच्चों को एक टोकरी में डाल चुका था और उन्हें अपनी गुफा की ओर ले जा रहा था। बत्तख घबराकर जंगल के बुद्धिमान और बहादुर शेर के पास पहुंची, जो जंगल का राजा था। जब शेर को पता चला कि भेड़िया मासूम बच्चों को लेकर जा रहा है, तो वह गुस्से में गरजता हुआ भेड़िए के पीछे दौड़ा।
जैसे ही भेड़िए ने पीछे मुड़कर देखा, उसकी आंखें डर से फैल गईं। शेर पूरी रफ्तार से उसकी ओर बढ़ रहा था। भेड़िए ने टोकरी जमीन पर फेंक दी और जान बचाने के लिए भागने लगा, लेकिन शेर की ताकत और तेजी के सामने उसका बचना नामुमकिन था। शेर ने एक ही छलांग में भेड़िए को दबोच लिया और गरज कर कहा, तुमने न केवल जंगल के नियम तोड़े, बल्कि मासूम बच्चों को भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। अब तुम्हें तुम्हारी चालाकी की सजा मिलेगी। शेर ने भेड़िए को जंगल से हमेशा के लिए निकाल दिया। कुछ कहते हैं कि वह भूख से मर गया, तो कुछ कहते हैं कि वह फिर कभी किसी जंगल में नहीं दिखा। इधर बकरी अपने बच्चों को आजाद करवाकर शेर का धन्यवाद कर रही थी। बत्तख, रंगीन पक्षी और जंगल के अन्य जानवर भी इस खुशी में शामिल थे। बकरी के बच्चे अपनी माँ से लिपटकर खुशी से झूम रहे थे। हमने एक सबक सीखा है, माँ, सभी बच्चों ने कहा। कौन सा सबक? बकरी ने प्यार से पूछा। कि हमेशा सतर्क रहना चाहिए और किसी पर भी बिना सोचे समझे विश्वास नहीं करना चाहिए। बकरी ने मुस्कुराकर अपने बच्चों को गले लगा लिया। उसके बाद वे सब हमेशा सतर्क रहे और जंगल में हमेशा शांति, खुशी और प्रेम बना रहा।